अफरोज जी, आपके लिए शायरी ज़रा ध्यान से सुनिएगा। मैंने ये शायरी को बड़े ही प्यार से सिर्फ आपके लिए लिखा है। चलिए फिर शायरी को स्टार्ट करते हैं। गम ने हंसने न दिया। अफरोज जी, गम ने हंसने न दिया, जमाने ने रोने न दिया, रोने न दिया। इस उलझन ने चैन से जीने न दिया, कि इस उलझन ने चैन से जीने न दिया। थक के जब सितारों से पनाह ली, कि थक के जब सितारों से पनाह ली, नींद आए तो तेरी याद ने सोने न दिया, तेरी याद ने सोने न दिया।